जय हिंद। हम रूठ जाते हैं तो वो हमें मना लेती है। हम भूखे सो जाते हैं तो हमारे उठने तक का इंतज़ार करती हैं। हम कहीं चले जाते हैं तो हमारे लिए वो एहसास करती है कि कहीं दूर चला गया है, वो कब लौट करके घर वापस आएगा। तो ये और किसी और का नहीं, ये बस एक माँ का प्यार होता है। तो इसे कभी भूलिएगा नहीं। आप कितने भी बड़े हो जाइएगा, अपने माँ का प्यार, अपने माँ को मत भूलिएगा, नहीं तो दुनिया आपको भूल जाएगी। तो धन्यवाद। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।